लॉकडाउन हो गया, फिर लॉकडाउन के बीच में फिर वापस पेन चालू हुआ मुझे। तो वो नॉर्मली वो हड्डी वाले नहीं रहते थे उस टाइम फिजियोथेरेपी आयुर्वेदिक वाले, तो वो फिजियोथेरेपी वाले तो बंद था, उनको कॉल मैं तो बोलता भी था नहीं लेते। और जब पेन हुआ था तो 2-3 बार उनके पास भी चला गया था। तो वही है कि जब मालिश कर दे तो ठीक है, फिर वापस पेन चालू हुआ। तो अभी ऐसा मतलब मैं जिम भी नहीं करती हूँ, मतलब इसकी वजह से, क्योंकि मैं स्पॉट से कुछ हेवी लोड उठा लेता हूँ ना, तो इतने हिस्से में ऐसा लगता है बहुत मतलब मर्चेंट नेवी जी सर। बैकमैन हाँ बैक के तो बेल्ट वापरते हो नहीं सर। आणि कधी लोड कुछ करणे नहीं मैं मतलब इतना तो हैवी कभी उठाता नहीं हूँ। वो एक बार शायद से क्या मालूम वो शायद मोटर नहीं होता है, कॉलेज में लास्ट ईयर उठा लिया था।